अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मेरा नाम है आमिर सिद्दीक और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल द ट्रैवल बॉक्स बाई आमिर सिद्दीक। आज आपके लिए मैं एक नई वीडियो लेके हाजिर हूँ। इसमें मैं आपको दिखाऊंगा कि मैंने ऑर्डर किया था दराज से ये वाला स्टोव। अक्सर जो टूरिस्ट हज़रात हैं उनको खाना पकाने में या चाय वगैरह बनाने में पहाड़ी इलाकों में मुश्किल दरपेश आती है। तो आज एक मैंने नई आइटम ऑर्डर की थी दराज से, तो देखते हैं कि इसके अंदर से क्या निकलता है और ये हमारे लिए कितना फ़ायदा मंद है। पहले तो मैंने ये कभी नहीं यूज़ किया, फर्स्ट टाइम ये मेरा तजर्बा होगा। तो चलें खोलते हैं हम अपना पार्सल और आपके साथ शेयर करते हैं कि ये हमारा तजर्बा कैसा रहा। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले पार्सल को खोलते हैं। मैं पार्सल के लिए कोई कैंची या नाइफ वगैरह तो इस्तेमाल कर रहा हूँ, क्योंकि अल्लाह ताला ने जो हमें कुदरती आप दी है, मेरा ख्याल है तो सबसे बेहतर है। अच्छा जी, ये हमने इसकी स्किल से ओपन कर ली ये चीज़। ये मैंने दराज से देखा था और साइज़ और कंफर्टेबिलिटी के लिहाज से मुझे बड़ा पसंद आया, क्योंकि जब नॉर्दर्न एरिया में आप सफ़र करते हैं तो आपको जो साइज़ बड़ा मैटर करता है। चीज़ें जो हैं बाइक के ऊपर रखना बड़ा एक मुश्किल सा काम है, उनको संभालना और उनको बचाना। तो साइज़ के लिहाज से तो अभी मैंने खोला नहीं, लेकिन मुझे फिर भी बड़ा ज़बरदस्त लग रहा है। अब देखते हैं कि इसकी क्वालिटी कैसी है। पैकिंग बड़ी अच्छी की हुई है उन्होंने, ऐसे डैमेज वगैरह ना हो। ये चीज़, ये चेक करें, इसमें 3.5 ग्राम गैस वगैरह पड़ती है। अच्छा, कह रहे हैं कि जी खाली सिलेंडर का वज़न 600 से 700 ग्राम है। ज़्यादा से ज़्यादा गैस जो भरवा ली वो 400 ग्राम। 400 ग्राम से ज़्यादा आप इसमें गैस नहीं भर सकते, लेकिन मेरा मशवरा ये है कि 350 3.5 इससे ज़्यादा आप जो है गैस इसमें ना भरें तो ज़्यादा अच्छा है। ये इसके ऊपर पाक ईरान का जो है ये मार्का भी लगा हुआ है, ये आप देख सकते हैं। बड़ी ज़बरदस्त चीज़ है, मुझे तो बड़ा पसंद आया साइज़ के लिहाज से। और इसको हम एक दिन इसके ऊपर खाना पका के भी चेक करेंगे कि ये कितनी देर जो है लगातार हम इसको चला सकते हैं। ये इसका बर्नर, इसका बर्नर ओपन करते हैं। मैं कोशिश कर रहा हूँ कि वीडियो जितनी शार्ट हो दोस्तों के लिए फ़ायदा मंद है, तमाम अहबाब का जो है वो टाइम ज़ाया ना हो। बहरहाल हम पाकिस्तानी को काम शाम करते कोई नहीं मेरी बात का माइंड नहीं करिएगा। तो जैसे वो सड़क पे जा रही होती है हमारी बाइक, तो बहुत ज़्यादा ओवर स्पीडिंग करते हैं, पता चलता है कि सबसे ज़्यादा बिजी दुनिया में कौम जो हम ही है। बहरहाल काम हमें कोई नहीं होता, तो जल्दी जो है ये हमारे शायद फितरत में शामिल है। तो ये देखें, हमने ये है बर्नर को भी ओपन कर लिया। ये जो स्टोव है विदाउट गैस है, इसका जो अपना वज़न है वो 600 से 700 ग्राम तक है। इसका वज़न करेंगे हम एक दिन। बाकी क्वालिटी वाइज ये बड़ा ज़बरदस्त चीज़ है। अच्छा, ये इसका बर्नर है। मेरा ख्याल है कि एक या दो बंदों के लिए इसके ऊपर खाना आराम से पक सकता है और उसके अंदर कुछ नहीं है। तो ये था हमारा स्टोव। चलें इसको अब इंस्टॉल करके चेक करते हैं बर्नर को। ये है, तो इसको हम अपने तरीके से जो है जुगाड़ देते हैं। इसको आप टाइट कर लें ताकि गैस जो है वो लीक ना सके। ये जी, ये हमारा बर्नर तैयार हो चुका। इसको आसानी से आप बैग के अंदर कैरी कर सकते हैं। इसके जलने का या कोई हीट अप का भी खतरा नहीं हो सकता, क्योंकि इसकी शेप इस टाइप की है कि इसकी जो
बॉडी छोटी सी है, ऊपर इसकी जो है वो बर्नर है, और मेरे ख्याल से ये बड़ी बेस्ट चीज़ है। अब इसको हम किसी दिन चेक करेंगे, उसकी वीडियो एक अलग से हम बना के यूट्यूब के ऊपर अपलोड करेंगे। तो हमारे साथ रहिएगा अगली वीडियो के लिए। आपका और मेरा अल्लाह हामी नासर हो। अल्लाह हाफिज़।